पहले इस वीडियो को देखो फिर इसके फनी कमेंट पढ़ेंगे। अपनी बहन की हेकड़ी कैसे निकाले टॉप 3। हैक नंबर 1, आपकी बहन जब भी घर में पोंछा लगा रही हो तब बार बार उसे गंदा करना है, जिससे आपका पूरा परिवार खुश हो जाएगा। नंबर 2, जब आपके घर में सफाई चल रही हो तब अपनी बहन को बोल, अरे ओ महारानी, सफाई तो चलती रहेगी, चल पहले मेरे जूते साफ कर, जिससे उसकी सारी हैकड़ी वहीं निकल जाएगी। नंबर 3, जब आपकी बहन रंगोली बनाए तो बोले, अरे ये टट्टी किसने की है। ये डायलॉग सुन के तो आपके पापा खुशी से झूम उठेंगे और आपको आके शाबाशी। चलो अब कमेंट पढ़ते हैं। ये वीडियो दीदी के साथ देख ली। तू तो गया बेटे। नर्क जाने का अच्छा तरीका है। मेरी बहन तो सफाई नहीं करती। Emotional damage